Hello dear students, again Vinay is here to welcome you in the class of physical education and sports science. My dear students, my health is not going on in good condition right now, so that is why I could not give my precious times to you accordingly as we have planned to execute these classes. Today I'm feeling a little bit comfortable, so I am here with you. Today's topic is the type of crouch started in athletics, in which we are going to discuss the various phases of crouch start and the characteristics of various phases. So let's have a look on it. What is this? Why do the athletic put too much emphasis on crouch started while short races? In previous classes, we were talking about the various kinds of races, whether we were talking about short races, means sprints, medium races, and long distance races. Okay, in order to continue these classes, by today, we will talk on more emphasis on the part of crouch short race, that is crouch start. This kind of a start never taken into the medium races or long distance races. It has its indispensable role in short races, or you can say sprint races. How they are? The basic types are crouch started, medium start. सॉरी यहाँ थोड़ा सा ये टाइपिंग मिस्टेक है, प्लीज मेक इट, दिस इज रॉन्ग. ओके, सो मेक इट, व्हाट इज दिस? दिस इज मीडियम. ओके, सो मीडियम स्टार्ट. ओके, सो व्हाट इज क्रॉच स्टार्ट? क्रॉच स्टार्ट हैविंग थ्री टाइप्स, बंच एंड बुलेट स्टार्ट. दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर very short races like 100, 200, 400, like this. Medium starts, we have already talked about it, elongated starts. All these races, a description was given in previous classes. So today we are going to talk a little bit on the crouch started and its various phases characteristics. So standing start and crouch start, this is really, really important for standing start, that is really important for the middle distance or long distance even. While if you talk about the crouch start, they are important for sprints or short distance run. Okay, for beginner athletes, we always recommend to standing start. Okay, like this, crouch start, or they are really, really important for the athlete for the competition purpose, or the athletes, they having experience. Now, the crouch start stages on the mark. And on the mark position, what we consider too much, these are, okay, look at these pictures, in which you will get the clear cut ideas that how you maintain the on the mark phase of crouch start. Both feet are touching to the ground like this. Here you can clear there, both the feet hands are clearly visible, and that is knees of rear leg rest on the ground like this. Look at here, rear knee rest on the ग्राउंड. ओके, यहाँ पे ये आपको देख सकते हैं कि जो रियर लेग है, जो पीछे वाला लेग है, उसका नी है वो क्या है, वो ग्राउंड पे आपका टच हुआ रहना चाहिए. व्हाट इज नेक्स्ट वन? हैंड आर प्लेस्ड टू द ग्राउंड मोर देन शोल्डर विड्थ अपार्ट विद द फिंगर्स. ये दोनों हाथ के बीच की डिस्टेंस जो है अकॉर्डिंग टू ये बहुत ज्यादा हार्ड एंड फास्ट नहीं है. इफ यू वॉन्ट यू कैन पुट द डिफरेंस बिटवीन बोथ द हैंड्स, देयर मे बी equal to the shoulder width or more than that as per your comfortability. Head is
level with the back, eyes are looking straight down. Look at this, head is at the back, okay, right, and looking down, right? So this was all about on the mark position. Now we will talk on set position. In set position, the characteristics are as follows. Thus, heels press forward. Heels press forward. हील पूरी तरह से प्रेस की रहती है, किस पे, जो आपके पैडल्स रहते हैं, ठीक है, ये आप गौर से देखिए. नीज ऑफ फ्रंट लेग इज एट 90 डिग्री और नियर अबाउट 90 डिग्री गिव यू द मैक्सिमम सपोर्ट टू जनरेट मैक्सिमम फोर्स इन द कंट्रोल एज वेल. एंड द एंगल ऑफ वेयर नी द रेंज इज बिटवीन 120 टू 40. इट चेंज अकॉर्डिंगली वेदर वी विल go for various kinds of starts. We will talk on later on it. Hips are slightly higher than that of the shoulder. Yeah, this is the position of hips. Okay, right. This is higher than that of shoulder. As statement, इसका question भी पूछा गया था, तो उसको आप याद रखेंगे. ये देखिए, ये angles हम देखते कहाँ से हैं? तो इस तरह से आप यहाँ पे बहुत आसानी से इसको देख लीजिए, ताकि आपको कोई भी परेशानी नहीं हो. ये rear knee का angle है, जो आपका 140 से 120 के बीच में रहना चाहिए. और ये क्या है, ये आपका फ्रंट नहीं है, जिसका एंगल है 90 डिग्री के आसपास आपका रहना चाहिए, ठीक है. और जो आपकी मिड लाइन आएगी, मिड लाइन से जो एंगल आपका किसका रहेगा, हैंड्स का रहेगा. मिड लाइन से गौर से देखिए, मैं इसको ड्रॉ कर रहा हूँ. ये मिड लाइन जो आएगी, ऐसे मिड लाइन जो निकल के जाए, और इसके साथ ये जो एंगल बनेगा, वो यहाँ पे 43 डिग्री लिखा हुआ है एवरेज, लेकिन ये 42 से 45 और 46 डिग्री के आसपास तक जाता है, ठीक है. चलिए, बहुत अच्छे. द शोल्डर आर स्लाइडली अहेड ऑफ द हैंड्स. अच्छा, यही एक पोजीशन होती है कि सेट की पोजीशन में शोल्डर थोड़े से आगे रहते हैं, किससे, जो आपके हैंड जमीन को टच करते हैं उससे, ठीक है. चलिए अगले में चलते हैं. अब आती है ड्राइव की पोजीशन. अच्छा, ड्राइव को दूसरे नाम से भी जाना जाता है. देयर इज अनदर नेम ऑफ ड्राइव दैट इज कॉल्ड बैंक पोजीशन. ओके, ये पोजीशन, दिस पोजीशन इज रियली रियली इंपॉर्टेंट. इस पोजीशन, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पोजीशन है, तो इसको बहुत गौर से आप समझेंगे. और मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस इन प्रीवियस एग्जामिनेशन एंड आई होप दैट इन कमिंग एग्जामिनेशन विल कम फ्रॉम दिस ओनली दिस ड्राइव और बैंक पोजीशन, क्योंकि ये पोजीशन ही बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. ये इसी पोजीशन से डिसाइड होता है कि आप जो है कितना शुरू में एडवांटेज ले पाते हैं स्टार्ट का. ओके, सो हाउ वी विल कंसीडर इट. ट्रंक स्ट्रेटन्ड एंड लिफ्ट बोथ द फीट प्रेस हार्ड अगेंस्ट द ब्लॉक. इसको देखिए, जितने हार्ड हम प्रेस करेंगे, उतना ही ज्यादा हम थ्रो जनरेट कर पाएंगे, पुश जनरेट कर पाएंगे थ्रू ब्लॉक्स टू कम फॉरवर्ड. ओके, अब इसकी और ज्यादा अगली जो पोजीशंस रहती हैं, जो आगे जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, वी विल टॉक ऑन इट. हैंड्स लिफ्ट फ्रॉम द ग्राउंड टुगेदर देन स्विंग अल्टरनेटिवली. ओके, पुश ऑफ द लेग इज हार्ड शॉर्ट द फ्रंट लेग पुट इट्स लिटिल लेस हार्ड पुट लॉन्गर. होगा क्या, अगर आपने जो फ्रंट लेग है उसमें अगर ज्यादा पुश किया उस टाइम पे इन द बिगिनिंग बहुत तेजी से, फिर क्या होगा, आप रियर नी का कंट्रोल नहीं कर पाएंगे और यू विल रोल डाउन. तो इस बात का आप बहुत ज्यादा ध्यान रखेंगे. रियर नी लेग मूव्स फॉरवर्ड रैपिडली व्हाइल बॉडी लीन्स फॉरवर्ड. नी एंड हिप्स आर एक्सटेंडेड ड्यूरिंग ड्राइव. अच्छा, एक चीज और देखिए, इसमें एक क्वेश्चन और पूछता है कि ये आपका ये पूरा का पूरा, चाहे लेग, ठीक है, फिर आपकी ये पूरी आपकी बैक और ये सिर से होती पूरी एक लाइन जाती है. ये जिसका भी ये लाइन पूरी बहुत ज्यादा स्ट्रेट होगी, उसको एडवांटेज रहेगा ज्यादा. ये नियर अबाउट अगर 45 डिग्री है, तो आप जानते हैं कि कोई भी चीज है जिसके लिए मैक्सिमम रेंज गेट करने के लिए जो एंगल होता है वो क्या होता है, 45. तो 45 डिग्री की लाइन में आपके अगर बॉडी सेगमेंट इस तरह से हैं, जैसे कि इस पिक्चर में दिखाया गया है, देन यू विल गेट द मैक्सिमम जंप और द मैक्सिमम एक्सप्लोसिव स्ट्रेंथ एंड गेट द
मैक्सिमम लेंथ एट द बिगिनिंग, ठीक है। चलिए नाउ वी विल गो फॉर द एक्सीलरेशन फेज। अच्छा इसके बाद इसमें थोड़ा सा ये और रह गया, व्हाट इज गोइंग ऑन, बैंक पोजीशन से पिछला, हाँ ओके डन। नाउ विल कम फॉर द एक्सेलरेशन। अब एक फेज है जिसमें हम क्या करते हैं, एक्सेलरेट करते हैं। एक्सेलरेट का मतलब ये है कि आपकी जो स्पीड है वो थ्रू टाइम बढ़ती चली जाए, दैट इज एक्सेलरेशन। द फ्रंट फुट इज प्लेस क्विकली ऑन टू द वॉल ऑफ द फुट फॉर द फर्स्ट स्ट्राइड, ओके। पहली स्ट्राइड में इस तरह की कंडीशन आपकी हो। फॉरवर्ड लीन इज मेंटेन्ड। अब हुआ क्या कि ऐसा नहीं है कि आपने जस्ट फर्स्ट स्टेप लिया और उसके बाद आपने बॉडी को स्ट्रेट कर दिया, अभी धीमे धीमे बॉडी को स्ट्रेट करते हैं। इसके पीछे व्हाट इज द रीजन बिहाइंड इट, बिकॉज इफ यू विल डायरेक्टली स्ट्रेट योर बॉडी विल कवर मोर सरफेस एरिया टू ओवरकम द ड्रैग फोर्स ऑफ और द फ्रिक्शन फोर्स ऑफ द एयर, ओके। एंड इन दिस कंडीशन यू विल ऑल्सो नॉट एबल टू गेट द मैक्सिमम मूवमेंटम ऑफ और योर बॉडी वेट। तो इन दोनों का आपको बेनिफिट जो है वो नहीं मिलेगा। इन दोनों का बेनिफिट लेने के लिए क्या करना है, आपको धीमे धीमे 30 मीटर के अलाउ 20 से 30 मीटर पर जाते जाते आप क्या करिए, अपनी बॉडी को स्ट्रेट करिए। सो लोअर लेग आर कीप पैरेलल टू द ग्राउंड ड्यूरिंग रिकवरी, स्ट्राइड लेंथ एंड द स्ट्राइड फ्रीक्वेंसी इंक्रीज विद इंक्रीज स्ट्राइड, ट्रंक स्ट्रेटन ग्रेजुअली आफ्टर 20 टू 30 मीटर्स। नाउ वी विल टॉक ऑन द ब्लॉक एडजस्टमेंट, हाउ यू विल डू इट मैनुअली। कि आप एक बिगनर हो और बीइंग ए बिगनर आप मतलब किस तरह से अपने ब्लॉक्स को सेट करें। तो जहां से स्ट्रेट लाइन है आप उस स्ट्रेट लाइन से एक काम करिए, वहां से फर्स्ट ब्लॉक को 2 फीट की दूरी पे, 2 फुट मतलब नीचे जो फुट है जैसा कि इसमें दिखाया गया है, हियर फ्रॉम हियर टू हियर 1 फुट एंड दैट इज अनदर फुट, ठीक है। या इसको देख लीजिए आप, इसको अगर जैसे आप क्रच स्टार्ट में भी बंच एंड ब्लड ले रहे हैं तो अगर ये डिस्टेंस आपको कम पड़ती है तो 1 फुट एंड 1 पाम रख लीजिए, इट विल बी मच मोर इजियर फॉर यू, ओके गुड। सो फ्रंट ब्लॉक इज प्लेस्ड ऑन द 1.5 फुट लेंथ बिहाइंड द स्ट्रेटिंग लाइन, ओके गुड। द रियर ब्लॉक इज प्लेस्ड 1.5 फुट लेंथ बिहाइंड द फ्रंट ब्लॉक। फ्रंट ब्लॉक इज यूजली सेट फ्लैटर, रियर ब्लॉक इज यूजली सेट स्टीपर। अच्छा इन दोनों के पीछे क्या रीजन है, ये वाला ब्लॉक जो होता है, देखिए इसका जो एंगल रहेगा मैक्सिमम, मैं आपको बता दूं कि फॉर एग्जांपल ये आपकी स्ट्रेट लाइन है, ठीक है, और यहाँ पे आपका फर्स्ट वाला ब्लॉक है, कुछ ऐसा मान लेते हैं ये ब्लॉक आपका ये हो गया, ठीक है। तो इसका जो एंगल रहेगा, इसका एंगल क्या रहेगा, थोड़ा फ्लैट रहेगा, मतलब एंगल अगर इधर से देखा जाए जमीन से तो इसका एंगल जो है कम रहेगा। एंगल इसका एंगल कम रहेगा तो फिर हम इस वाला जो पैर है हमारा, ये वाला पैर जो है उसका एंगल हमें क्या लाना होता है, 90 डिग्री, तो वो 90 डिग्री के आसपास होगा, ठीक है। अगर हम देखो अगर हम इसको कम करते चले जाएंगे यहाँ पे तो वो 90 डिग्री से हमारा कम या ज्यादा होगा, ठीक है। ये बात आपको मुझे कमेंट बॉक्स में करके बतानी है कि अगर ये जो एंगल, अगर जो फ्लैटर है फर्स्ट वाला ब्लॉक, अगर उसकी फ्लैटनेस को बढ़ाएं तो एंगल बढ़ेगा या घटेगा, ठीक है। दूसरा यही सेम केस है दूसरे के लिए, जो हमारा रियर फुट होता है जो, या फिर जो रियर ब्लॉक होता है उस ब्लॉक का एंगल भी किस तरह से एडजस्ट होगा, ठीक है। ये इजी सा क्वेश्चन है, ज़्यादा कुछ हार्ड नहीं है, तो आप इसका जो डिस्क्रिप्शन है वो मुझे दीजिए। अब चलिए थोड़ा सा देखते हैं बंच एंड ब्लड के बारे में, कि बंच एंड ब्लड के बारे में जो जनरल फेजेस थे वो उसके बारे में हमने बात कर ली। नाउ विल टॉक अबाउट कि हम कैसे कैसे बंच एंड ब्लड स्टार्ट जो है उसको मैनेज करेंगे, ठीक है। तो बंच एंड ब्लड में बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं आती हैं, आप कुछ चीज़ों को याद कर लीजिए कि बंच एंड ब्लड में एक तो ये रहता है कि जो आपका फ्रंट नहीं है और रियर नहीं। अब यहाँ पे ये फ्रंटल नहीं है और ये आपका रियर नहीं है, तो आप देखेंगे कि ये जो रियर नी है आपका, ये वाला रियर नी जो रहेगा बंच एंड ब्लड में, ये आपका जो फ्रंटल नी फ्रंटल टो है उसके आसपास रहेगा, ठीक है, या फिर उससे आगे रहेगा, बिल्कुल पीछे नहीं जाएगा, आगे रहेगा उससे, ठीक। अगर डिस्टेंस के उसमें बात करें, इफ यू टॉक इन द फॉर्म ऑफ डिस्टेंस,
तो जो फ्रंटल रहेगा वहां से स्ट्रेट लाइन की जो डिस्टेंस रहेगी वो कितनी रहेगी, 16 से 19 इंचेस के आसपास, और टो टू टो डिस्टेंस 25 से 30 सेंटीमीटर। अच्छा, इनको कभी कभी इंचेस में पूछ लेता है, तो आप 18 से 11 इंची भी याद रखिए, बिकॉज योर फीट आर क्लोजर एंड योर लेग्स एंड बॉडी आर बंचेज, एक मतलब गुच्छे की तरह बॉडी दिखाई देती है, इसलिए इसका नाम जो है वो बंचेड ब्लड पड़ा है, और इसके पीछे कोई हार्ड एंड फास्ट ऐसा कोई तगड़ा वाला रीजन नहीं है जिसके लिए आप परेशान हो। ठीक है, चलिए एक रिसर्च और है, उस रिसर्च को थोड़ा सा आप देख लीजिए, मुझे लगा कि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी, तो दैट्स व्हाई आई पुट इट हियर। इसमें ये कहते हैं कि रिसर्च हेनरी एंड इन्होंने क्या बोला इस रिपोर्ट में कि मीडियम स्टार्ट बीइंग वन दैट ऑफर्स द मोस्ट एडवांटेजेस ऑफ टू द स्प्रिंटर, कि मतलब जो जो मीडियम स्टार्ट है उसका बहुत ज्यादा स्प्रिंटर के लिए क्या रहता है, एडवांटेज रहता है, मतलब चाहे बंच एंड ब्लड का रहे या फिर एलोंगेटेड का रहे, इन दोनों के कंपैरिजन में जो एडवांटेज जाता है वो एडवांटेज किसको ज्यादा होता है, मीडियम स्टार्ट को होता है। अच्छा, आपके लिए क्वेश्चन क्या है, आप कमेंट बॉक्स में मुझे ये कह के बताइए कि जो मीडियम स्टार्ट है उसमें जो स्प्रिंटर होते हैं उनको जो एडवांटेज है वो क्यों है। ओके, आप उसका पर्टिकुलर मुझे फैक्ट के साथ या फिर अपना जो लॉजिक है आपका उस लॉजिकल आप मुझे लॉजिकल आंसर दीजिए। ठीक है, ओके, द मीडियम स्टार्ट कंपेयर टू अदर टू स्टार्ट अलाउ, अरे नहीं, ये तो मैंने आंसर ही लिख दिया है भाई, चलिए मैं इसको हटाता हूँ, आप इसमें चीटिंग नहीं करिएगा, देखिएगा नहीं इसको, ठीक है, आपको अपना आंसर लिखना है। ओके, मेक इट प्रॉमिस फॉर मी। चलिए, नाउ विल टॉक ऑन द मीडियम स्टार्ट। अच्छा, मीडियम स्टार्ट में जो पहले वाला है हमने अभी जो बंच एंड ब्लड किया था उसमें से थोड़ा थोड़ा सा जो चेंजेस होंगे वो ये होंगे कि जैसे ये आपकी जो ये दिख रहा है आपको जो फ्रंटल टो है आपका, इस टो के जस्ट बराबर में ये वाला देखो नहीं आ रहा है इसका, ठीक है, ये एक हो गया, ये जनरल देखने के लिए, लेकिन आपको स्पेसिफिक करना है, तो स्टार्टिंग लाइन से 15 से 18 इंचीज जो है वो फ्रंटल टो रहता है, ठीक है, या फ्रंटल ब्लॉक मान लीजिए, ठीक है, और 15 से 20 इंच जो है वो टो टू टो डिस्टेंस रहती है। अच्छा, इसको सेंटीमीटर्स में देखोगे तो 40 से 55 सेंटीमीटर के बीच में रहती है। ठीक है, द फीट क्लोजर टुगेदर देन दैट द एलोंगेटेड फॉर पार्ट देन दैट द बंच एंड ब्लड स्टार्ट एंड इट इज इन द मिडिल, दैट्स व्हाई वी इज कॉल्ड इट मीडियम स्टार्ट बिकॉज इट इज इन बिटवीन ऑफ टू, दोनों के बीच में, इसलिए इसको ऐसा बोल दिया। इलोंगेटेड स्टार्ट में बात करेंगे तो इलोंगेटेड स्टार्ट में आपको साफ दिख रहा होगा आपकी जो नी रहेगी, अभी देखो ये जो फ्रंटल जो आपका टो था उसके पहले क्या था, बंच एंड ब्लड में इससे आगे आ रहा था, ठीक है, मीडियम में इसके बीच में आया ये, और ये जो है इससे पीछे चला गया किसमें, एलोंगेटेड में, ये तो जनरल हो गया। 14 से 11 इंच क्या होती है, फर्स्ट ब्लॉक की डिस्टेंस होती है स्टार्टिंग लाइन से, टो टू टो डिस्टेंस इसमें 60 से 70 रहती है सेंटीमीटर में, एंड 25 टू 29 इन द इंचेस, ठीक है, और इसमें आपकी इलोंगेट रहती है लॉन्ग जो रियर लेग होता है, तो इसकी वजह से इसका नाम जो है वो इलोंगेटेड स्टार्ट रख दिया है, बाकी इसके पीछे कोई हार्ड एंड फास्ट रूल या फिर कोई भी रीजन ऐसा नहीं है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, तो जैसे ही मेरी तबीयत ठीक होती है हम और बहुत ज़्यादा क्लासेस करेंगे, आज की क्लास के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्ते।